स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। इस वक्त मैं स्टूडेंट को दावत दूंगा। मुनव्वर कैसर, वर्ब कैसर महमूद। मुनव्वर बेटा आप रेडी हैं तो आ जाएं, शाबाश। आपका पहला टेस्ट है, बुक आपकी किधर है? चलेंगे, चलें, अभी हमारा कैमरा चल रहा है। पहली टेस्ट है बेटा। अच्छा, एक क्वेश्चन भी आपसे पूछना है। आप बताएं बेटा कि ये वाला बटन जो है वो यहाँ पर बड़ा ए बना हुआ है, छोटा ए बना हुआ है, ये बटन क्या काम करता है, क्या नाम है? स्ट्राइक थ्रू है। स्ट्राइक थ्रू तो ये वाला बटन है दूसरा जिस पर लाइन लगी हुई है। इस बटन का नाम है चेंज केस। चेंज केस। अगर छोटी एबीसी में कोई लफ्ज़ लिखे हुए हैं तो वो बड़ी एबीसी में, बड़ी वाले छोटी एबीसी में। चलें, आप रेडी हैं तो बेटा बैठ जाएं, शाबाश। चलिए जी, फोकस करें कि मुनव्वर हमें क्या स्कोर देता है। ये चलिंदा दूसरे कंप्यूटर पे बैठ गए। 12 रीसेट करो। चलो चल गया, चलो ठीक है। दूसरे कंप्यूटर पे बैठ के आ जाओ। सर ये कंप्यूटर चल नहीं रहा, दूसरे पे। चलें, दूसरे कंप्यूटर पे मैं आ गया बेटा, अभी आ रहा। मैं जाऊं? चले जाए, मैं देख लेता हूँ। एक हम बनाम का फोल्डर है, अगर वो हो जाए मैं देखता हूँ। उसके अलावा एक्सेल और वर्ड। ये नहीं होना, दोबारा रीसेट करो। दोबारा रीसेट करो इसे। 2 बार ना करो। चलो ठीक। यस, तो शुरू करें जी बस। थोड़ा पीछे हो गया ना, मुनव्वर को बैठे टाइपिंग करता बेटा। आपकी बारी है इसके बाद आप मोबाइल देना सर जी, इस तरह सारे की ये वाला जो है वो जहाँ सर जी इस पर नहीं सही। ठीक है बेटा। मोबाइल होते हैं, मोबाइल ना मेरा तेज तेज टाइपिंग हो जाती है, इधर टक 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 बहुत हो जाता है। चलो ठीक है, बैठ जाओ। जिस कंप्यूटर पे आपने टेस्ट देना है वहीं पे बैठ जाओ। शाबाश मुनव्वर, शाबाश। शाबाश बेटा। 34 34 सर। 34 का भी 30 जो है वो 2 ही हो गया, ये 2 गलती हो गई। 2 गलती। 34 गलतियाँ हो गई हैं। 47 34 आपका स्कोर। 34 भी क्यों, 32 आपका स्कोर होगा। 47 आपकी मिस्टेक्स हैं और 1 मिनट 52 सेकंड के अंदर आपने ये बोला। ठीक है मुनव्वर, शाबाश।